नॉक नॉक। सुनो सुनो, मेरी बात सुनकर जाओ। जुरासिक पार्क में पता है कौन आ रहा है? परमीश वर्मा। दिल्ली एनसीआर का बिगेस्ट वेव पूल कॉन्सर्ट होने जा रहा है, जिसका अर्ली बर्ड ऑफर सिर्फ कुछ दिनों में ही खत्म हो जाएगा। जल्दी से जाके बुक कर लो, नहीं तो बाद में सिर्फ रिग्रेट ही रिग्रेट फील होगा। पता है 800 रुपये में मिल रही है टिकट, और उस 800 रुपये में है डबल धमाका। म्यूजिक, वाटर राइड्स, एडवेंचर सब कुछ इंक्लूडेड है। अरे बात समझो, आजकल के कॉन्सर्ट टिकट्स बहुत महंगी होती जा रही हैं, और यहाँ तो सिर्फ 800 रुपये में फुल धमाका है। और ऐसी डील बार बार नहीं मिलती है। या तो अभी बुक करो, या फिर बाद में स्टोरीज देख के पछताते रहना। मित्रा दा नाम बदनाम बिना गल तो